गरीबों का मसीहा और रियल हीरो कहे जाने वाले एक्टर सोनू सूद का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह रेलवे स्टेशन पर एक अनजान कुत्ते को प्यार कर रहे हैं। हालांकि दोस्तों दूसरा कोई भी एक्टर या फिर कोई भी सेलिब्रिटी इस तरह का चीज कर ही नहीं सकता, लेकिन सोनू सूद सर के बारे में जितना भी कहा जाए उतना कम ही है। अब आप भी सुन लो कि सोनू सूद सर ने क्या कहा। पर यहाँ पे हमारे दोस्त मुलाकात हुई है और बेस्ट थिंग इज कि आप देखिए कहीं पे भी मिले एंड इफ यू शो लव टू दीज एनिमल्स दे विल ऑलवेज रिस्पॉन्ड।